गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल शेयरिंग आइडिया विद शिल्पा। आज फिर से मैं आप लोगों के लिए एक बेबी केयर की वीडियो लेके आई हूँ, जो बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है बेबीज के लिए। विंटर का टाइम है, आपको पता ही है बच्चों को कितनी जल्दी कोल्ड हो जाता है। और कोल्ड तो ऐसा है कि बच्चों को हर 20 डेज में 30 डेज में एकदम से लग जाता है, जरी सी बच्चे को ठंड लगती है और तभी कोल्ड हो जाता है। तो कोल्ड की हम बार बार उसको 1 मंथ के अंदर बार बार मेडिसिन नहीं दे सकते। हम सोचते हैं कि वो होम रेमेडी से ही जल्दी ठीक हो जाए। तो मैं आज आपको बताती हूँ कि क्या क्या होम रेमेडीज आप दे सकते हैं कोल्ड के लिए, और हम क्या क्या देते हैं अपने बेटे को कोल्ड से बचाने के लिए, ताकि उसको कोल्ड है जो अगर हो जाता है बच्चे को, तो आप क्या क्या होम रेमेडीज 3-4 डेज तक कर सकते हैं जिससे वो जल्दी ठीक हो जाएगा। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मेरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है मेरा स्टीम। बेबी को स्टीम जरूर दीजिए, स्टीम इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपका बच्चा छोटा है तो आप उसको लैप में लेके और सामने स्टीमर रख के आराम से दे सकते हैं जब वो सो रहा हो, क्योंकि जब बच्चा 8-9 मंथ का होता है या फिर 1 ईयर का होता है, वो स्टीम लेता नहीं है, वो भाग जाता है। और थोड़ा स्टीम जब वो सो जाता है तो वो आराम से स्टीम ले लेते हैं बच्चे, सोते सोते उनको पता भी नहीं चलता। और आराम से आप एक एनवायरनमेंट क्रिएट करके आप उसको लैप में लेके अपनी सामने स्टीमर रख लीजिए और अच्छे से स्टीम दे सकते हैं। अब मेरा बेटा 2 ईयर प्लस है, तो वो आराम से अपने पापा की गोदी में बैठ के और सामने स्टीमर रख लेते हैं। मैंने एक वीडियो भी शेयर करा आपको कि हम कैसे स्टीम देते हैं। अब ये देखिए अथर्व और उसके पापा अथर्व को स्टीम दे रहे हैं। ये हम डॉक्टर ट्रस्ट का स्टीमर यूज़ करते हैं, जो बहुत ही अच्छा है यूज़ करने में भी। और ये देखिए बच्चे को आराम से उसका कोई अच्छा सा कार्टून कैरेक्टर है या फिर कोई अच्छी सी पोएम है जिसमें वो ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है, तो वो देखते देखते आप अच्छे से स्टीम दे सकते हैं बच्चे को। ये स्टीम आपको कम से कम मिनिमम 5 मिनट्स तो देनी ही है, ताकि बच्चे की स्टीम अच्छे से अंदर जाए और जो म्यूकस है वो थोड़ा सा बच्चे के बाहर आ जाए। तो ये बहुत अच्छी रहती है स्टीम। देखते स्टीम ले लेता है, बड़ा खुश हो गया, क्योंकि हमने स्टार्टिंग से ही अपने बच्चे को स्टीम की हैबिट डाली है। तो वो अब खुश हो गया, अपने आप ही ले लेता है इसकी स्टीम दे लेनी है, मुझे कोल्ड हो गया। तो आप बेबी को स्टीम जरूर दीजिए, स्टीम इज वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर आपका जो बेबी है वो स्टीम नहीं लेता है, इन केस कई बच्चे होते हैं बिल्कुल स्टीम नहीं लेते हैं, तो आप उनकी सिकाई कर सकते हैं चेस्ट की। जैसे ही बच्चा सोता है आप हल्की सी प्रेस ले सकते हैं, प्रेस लेके आप हल्का सा उस पर रुमाल लगाइए, हल्का सा उसको हल्का हल्का गर्म कीजिए और अपने हाथ पे टच करके देखिए कि कपड़ा ज्यादा गर्म तो नहीं है। फिर उसकी छाती पे विक्स लगा के आप आराम से उसकी सिकाई कर सकते हैं वहां से, हल्के हल्के हैंकी से, या फिर कोई सॉफ्ट सा कपड़ा ले सकते हैं जो थोड़ा थोड़ा गर्म करके उसको छाती की उसकी सिकाई कीजिए, ताकि जो म्यूकस होता है यहाँ पे जमा हुआ चेस्ट में, वो सारा क्या होता है वो फिर निकल जाता है। स्टीम और सिकाई दोनों भी कर सकते हैं। और आपका अगर बच्चा स्टीम नहीं लेता है तो प्लीज सिकाई तो जरूर कीजिए, सिकाई से भी बहुत फर्क पड़ता है बेबी के। वो आराम से सो भी जाता है अगर उसकी छाती की सिकाई हो जाती है थोड़ी सी, तो क्योंकि म्यूकस थोड़ा नीचे उतर जाता है तो बच्चा आराम से सो जाता है। थर्ड पॉइंट है मेरा, बच्चे को वेपोरब जरूर लगाइए। वेपोरब आप उसकी चेस्ट पे, उसके पैरों के तलवों के नीचे और कमर में जरूर लगाइए। ये तीन जगह जरूर वेपोरब लगाइए। वेपोरब से भी काफी गर्माइश रहती है बेबी के और कोल्ड में काफी आराम मिलता है वेपोरब से भी। हम ये देखिए, मैं मम्मा अर्थ की वेपोरब यूज करती हूँ, ये देखिए। और ये आई थिंक 2 ईयर से यही यूज हो रही है और ये बहुत ही लंबी चलती है ये देखिए। और काफ़ी अच्छी है, काफ़ी इफेक्टिव भी है। और एक बार ऑर्डर करी है हमने और तब से यही चल रही है हमारी मम्मा अर्थ की वेपोरब। मैंने एक और वीडियो भी डाली थी लास्ट ईयर कोल्ड कफ के ऊपर, तो उसमें भी मैंने आपको मेंशन किया हुआ है 5-6 पॉइंट्स, तो आप वो भी वीडियो ज़रूर देखिएगा कि उसमें मैंने क्या क्या पॉइंट्स बताए हुए हैं। और उसके बाद वेपोरब के बाद है मेरा नेक्स्ट पॉइंट है मेरा अजवाइन की पोटली। अजवाइन की पोटली भी बना के रात को बच्चे के पास रख सकते हैं। अजवाइन की पोटली में क्या होता है कि अजवाइन आप तवे पे गरम कर लीजिए हल्की हल्की, उसको गरम करने के बाद एक कॉटन के कपड़े में अच्छे से बांध के और उसको बच्चे के पास सोते टाइम रख दीजिए। अजवाइन जो होती है बहुत गर्म होती है, उसकी जो गर्माइश से बच्चे के कोल्ड काफ़ी ठीक हो जाता है, तो आप वो भी कर सकते हैं। अजवाइन की पोटली बना के भी रख सकते हैं।
और नेक्स्ट पॉइंट है मेरा मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल में आप अजवाइन और प्लस गार्लिक दोनों को अच्छे से उबाल के उसके अंदर, ताकि अजवाइन का और गार्लिक दोनों ही गर्म होते हैं और उसका जो एसेंस है वो मस्टर्ड ऑयल में आ जाता है। मस्टर्ड ऑयल में आ जाता है तो वो ऑयल काफ़ी इफेक्टिव बन जाता है, काफ़ी गर्म ऑयल होता है वो। तो आप उसकी चेस्ट पे, पैरों के नीचे, और अगर आपके पास वेपोरब नहीं है तो आप इस ऑयल की मालिश कर सकती हैं चेस्ट की, कमर में और पैरों में। ये देखिए मैंने ये भी अपने बेटे के लिए बना के रखा हुआ है, काफ़ी यूज़ भी हो गया है ये। इसके अंदर, ऑयल के अंदर मैंने गार्लिक और अजवाइन दोनों मिक्स किया हुआ है और ये हम रात को जरूर अप्लाई करते हैं थर्फ को। सर्दी में इवन आप रोज अप्लाई कर सकते हैं इसको, काफी इफेक्टिव ऑयल रहता है ये बच्चों के लिए और इससे भी कोल्ड काफी जल्दी ठीक हो जाता है। तो ये मैंने बना के रखा हुआ, तो आप ये भी अपने बेबी के लिए 1 टाइम की मेहनत है, सिर्फ बना के रख सकते हैं और ये खराब भी नहीं होता। और आराम से इसको विंटर्स में अप्लाई कीजिए अपने बेबी के ऊपर, तो ये काफी अच्छा रहता है। पॉइंट है मेरा सलाइन ड्रॉप। जब भी बेबी को कोल्ड हो जाता है आप बार बार उसकी नोज में ये देखिए सलाइन ड्रॉप डालिए। ये नेसल स्प्रे होता है जो 1-1 बूंद डालना होता है, जस्ट नमक का पानी सा होता है ये और बिल्कुल भी नुकसान नहीं देता ये बच्चे की नोज में। तो आप ये बार बार अप्लाई कर सकते हैं और इससे बच्चे को काफी रिलीफ मिलता है। उसकी जो नोज होती है, जो कंजेशन होता है वो दूर हो जाता है और एकदम से बच्चे की नोज है जो ओपन हो जाती है, तो बच्चा अच्छे से फिर ब्रीथ ले पाता है, सांस ले पाता है। क्योंकि जुकाम में आपको ही पता है अगर बड़ों को भी हो जाता है तो सांस लेना कितना मुश्किल हो जाता है, तो बच्चे को काफी रिलीफ मिलता है। तो हम ये भी बहुत डालते हैं थर्फ को जब भी कोल्ड हो जाता है तो आप ये चीज भी नोटिस करिए कि ये जरूर रखिए घर पे हमेशा। जब कोल्ड हो जाता है बेबीज को, तो आपका बच्चा अगर छोटा है तो ब्रेस्ट फीडिंग ही कराइए। ब्रेस्ट फीडिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप बच्चे को कोल्ड एंड कफ है तो ब्रेस्ट फीडिंग बहुत अच्छी रहती है। और अगर आपका बच्चा बड़ा हो चुका है, ब्रेस्ट फीडिंग नहीं लेता है, तो आप उसको दूध अवॉइड कीजिए। उसको हल्का सा आप हल्की सी बिल्कुल पत्ती लगा के दे सकते हैं दूध में, या फिर आप उसको दूध अवॉइड करके एप्पल प्यूरी वगैरह, सूप वगैरह इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। अगर बच्चा बड़ा हो गया है तो जरूरी नहीं है कि दूध ही पिएगा। तो मैं हमेशा कोल्ड एंड कफ में बेबी को मिल्क है जो वो अवॉइड करने की कोशिश करती हूँ। एप्पल प्यूरी हो गई, सूप हो गया गरम गरम, तो इन चीजों से भी काफी रिकवरी हो जाती है जल्दी, क्योंकि मिल्क होता है वो म्यूकस ज्यादा बनाता है बच्चे को। तो मिल्क अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। मैं कहना चाहूंगी अगर बच्चा 2 ईयर का है, 2.5 का है, 1.5 का है, तो हल्का सा बिल्कुल हनी में 1-2 ड्रॉप आप अदरक की डाल के वो भी दे सकते हैं बच्चे को। उससे भी काफी आराम पड़ता है बच्चे को। और बार बार बच्चे को हाइड्रेटेड रखिए, क्योंकि जो ये कफ एंड कोल्ड होता है बच्चे को प्यास बहुत ज्यादा लगती है और गला सूखता रहता है। तो आप हाइड्रेटेड रखिए बच्चे को और ल्यूकेम वाटर पिलाइए बार बार। हम एक केटल में पानी भर के रख लेते हैं जब भी कुछ ऐसा होता है, तो थर्फ को हम ल्यूकेम वाटर ही पिलाते हैं, तो उससे भी काफी आराम पड़ता है। और बच्चे को कोल्ड में या फिर वैसे वार्मर जरूर पहनाइए। वार्मर से क्या होता है कि चेस्ट कवर हो जाती है और बच्चे को ठंड नहीं लगती बिल्कुल भी। तो वार्मर इज वेरी इंपॉर्टेंट इन विंटर्स। मैं हमेशा थर्फ को वार्मर जरूर पहना के रखती हूँ। वार्मर से जो छाती में बिल्कुल हवा नहीं लगती है, बच्चे की चेस्ट बिल्कुल कवर रहती है और थोड़ी गर्माइश रहती है, तो उससे भी जल्दी रिकवरी हो जाती है। बच्चे को अगर आप ये जायफल वगैरह देते हैं तो आप ये भी दे सकते हैं। जायफल को एक उस पे सलवट्टे पे घिस के अच्छे से आप एक स्पून में उसका 3-4 ड्रॉप ले लीजिए और उसमें हल्का सा पानी ऐड करके आप वो बच्चे को पिलाइए। जायफल भी काफी अच्छा रहता है, पर अथर्व नहीं लेता है जायफल, क्योंकि थोड़ा सा कड़वा सा होता है टेस्ट में और वो बहुत रोता है लेते टाइम, तो मैं जायफल नहीं देती हूँ। बाकी मैं ये जो जितनी भी मैंने चीजें बताई हम सब करते हैं अपने बेबी के ऊपर, ताकि कोल्ड वगैरह जल्दी होम रेमेडीज से ठीक हो जाए। तो आप ये चीजें करिए, आप होपफुली आप जरूर, आपका बेबी है जो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा कोल्ड से। और फिर भी अगर नहीं होता है तो प्लीज कंसल्ट टू योर डॉक्टर जरूर कीजिए, क्योंकि बच्चों में कभी भी लापरवाही करनी ही नहीं चाहिए। बच्चों की कब चीजें बढ़ जाती हैं तो पता ही नहीं चलता। अगर आप 3-4 दिन होम रेमेडीज करिए और इससे जरूर बच्चा ठीक हो जाएगा। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइए कि आपको ये सारी जो मेरी होम रेमेडीज़ है वो इफ़ेक्टिव लगी। और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि जो न्यू पेरेंट्स हैं जिनके अब विंटर में काफ़ी ज़रूरत रहती है ऐसी नुस्खों की, क्योंकि इन होम रेमेडीज़ से जो है वो जल्दी आराम हो जाता है बच्चे को। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच गाइज, बाय।